हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अगर कुछ भी गलत हो तो प्लीज़ बताइए, कमेंट कीजिए मुझे, ताकि मैं और भी अच्छे से बनाया करूं वीडियो। लेकिन प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अब हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं। यहाँ पर अपने फेस को मॉइस्चराइज करने के लिए सबसे पहले हिमालय का मॉइस्चराइजर ली हूँ और अपने पूरे फेस पे अच्छी तरह अपने हाथों से स्प्रेड कर ले रही हूँ। उसके बाद मैंने प्राइमर के लिए लैक्मे का एब्सोल्यूट प्राइमर ली हूँ। ये बहुत ही अच्छी प्राइमर है और आपके फेस को इंस्टेंट एक ग्लो देती है और स्मूथ बना देती है। उसके बाद मैंने लॉरियल का फाउंडेशन ली हूँ। मेरा शेड नंबर गोल्डन है और उसे मैं स्पंज की हेल्प से पूरे फेस पे अच्छे से डैप कर लूँगी। कंसीलर के लिए मैंने यहाँ पे एले गर्ल का कंसीलर ली हूँ। मेरा शेड नंबर क्रीमी बेज है और उसे मैं अंडर आई, ब्रिज ऑफ द नोज, फोरहेड, क्यूपिड्स को एज यूजुअल प्लेसेस जहाँ लगाती हूँ वहाँ पे हाईलाइट कर लूँगी और उसे भी मैं स्पंज की हेल्प से स्प्रेड कर लूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं भी आगे बढ़ सकूँ। प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद कंसीलर को सेट करने के लिए यहाँ पर मैंने लैक्मे का सन एक्सपर्ट कॉम्पैक्ट ली हूँ और उसे मैं ब्रश की हेल्प से जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर लगाई हूँ वहाँ सेट कर लूँगी ताकि मेरा कंसीलर क्रीज ना हो। इसमें SPF 40++ है जो आपके फेस को सनबर्न होने से बचाएगा। उसके बाद मैंने आईब्रो को फिल करने के लिए मिस क्लियर का आईब्रो पेंसिल ली हूँ। मेरा शेड नंबर डार्क ब्राउन है और उसे मैं अपने दोनों आईब्रो को अच्छे से फिल कर लूँगी। जहाँ जहाँ मैं गैप एरिया है वहाँ पे मैं अच्छे से फिल कर लूँगी। उसके बाद मैंने हुडा ब्यूटी का आई शैडो पैलेट ली हूँ और उसमें से लाइट पिंक कलर शेड लेकर अपने क्रीज लाइन के ऊपर अच्छे से ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर ले रही हूँ दोनों आँखों पे। उसके बाद मैंने ब्राउन शेड ली हूँ और उसे मैं अपने क्रीज लाइन पे अच्छे से डार्कन अप करूँगी। मैं तब तक उसे ब्लेंड करूँगी जब तक मुझे मेरा डिजायर कलर न मिल जाए। उसके बाद मैंने इनशाइन का HD हाइलाइटर ली हूँ। यह मैंने लोकल मार्केट से खरीदा था और इसे मैं पूरी अपनी आईलिड पे लगा लूँगी एक ब्रश की हेल्प से। मैंने उस ब्रश पे मियोन का मेकअप फिक्सर स्प्रे स्प्रेड कर लिया ताकि मेरा आई शैडो उभर कर आए। उसके बाद मैंने मेकअप ऑब्सेशन का सिंगल आई शैडो पैलेट ली हूँ और उसमें से मैं वह शेड लेकर अपने आउटर वी पे अच्छे से डार्कन अप करूँगी ताकि मेरा आउटर वी थोड़ा स्मोकी इफेक्ट आ सके और अपने क्रीज लाइन पे भी जाऊँगी ताकि थोड़ा डार्कन अप हो सके। उसके बाद मैंने इनसाइड का ही ग्लिटर आईलाइनर ली हूँ और जहाँ मैंने पहले वाइट कलर का वो हाइलाइटर लगाई थी उसे मैं उसके ऊपर कोट करूँगी ताकि एक अच्छा साइन मिल सके मुझे। उसके बाद मैंने आईलाइनर के लिए NY बेग का आईलाइनर ली हूँ और उससे मैं एक विंग क्रिएट करते हुए आउटर विंग को भी मैं कैट आई की तरह उसे यूज कर रही हूँ। आउटर विंग को मैंने पूरे आईलाइनर से फिल कर दी हूँ और एक विंग क्रिएट करते हुए कैट आई की तरह यूज कर रही हूँ। उसके बाद मैंने मस्करा के लिए रिमेल का मस्करा ली हूँ और उसे मैं अपने अपर और लोअर लैश लाइन को अच्छे से लगा लूँगी। उसके बाद मैंने ऑफ कैमरा फॉल्स आई लैशेज लगा ली हूँ। मैंने यहाँ पर नॉर्मल फॉल्स आई लैशेज लगाई हूँ। उसके बाद मैंने अपने वाटर लाइन को फिल करने के लिए पंज और पेरिस का आईलाइनर ली हूँ। मेरा शेड नंबर डार्क ब्लू है। अपने फेस को कॉन्टूर करने के लिए MUA का ब्रॉन्जर ली हूँ और उससे मैं कॉन्टूर कर लूँगी, अपने फेस को कॉन्टूर कर लूँगी। फोरहेड को, नोज को, जॉ लाइन को जहाँ जहाँ मैं कॉन्टूर करती हूँ अपने फेस को एक डायमेंशन देने के लिए कॉन्टूर कर रही हूँ। ब्लश के लिए यहाँ पर मैंने वेट एन वाइल्ड का आइकॉन ब्लश ली हूँ। यहाँ पर मैंने हाइलाइटर के लिए वेट एन वाइल्ड का हाइलाइटर ली हूँ। मेरा शेड नंबर गोल्डन है। ये बहुत ही अमेजिंग हाइलाइटर है।
और जहाँ जहाँ एज यूजुअल प्लेसेस जहाँ ये लगाती हूँ हाईलाइटर, जहाँ जहाँ अपने फेस को हाईलाइट करना है वहाँ मैंने इसे लगा लिया है। इन सबको सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर मियोन का मेकअप फिक्सर स्प्रे यूज कर रही हूँ ताकि मेरा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग हो सके, और स्पंज की हेल्प से उसे डैप कर ले रही हूँ ताकि जितने भी एक्सेस पाउडर लगे हैं वो रिमूव हो सके। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए। उसके बाद मैंने लिपस्टिक के लिए यहाँ पर रिमेल का बुलेट लिपस्टिक ली हूँ, मेरा शेड नंबर 107 है। यह है मेरा फाइनल लुक। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। कुछ भी गलत हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए, और प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।